मैं हूं बुशा खान। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। कनाडा के साबिक गवर्नर जनरल डेविड जॉनस्टन ने अपनी हतमी रिपोर्ट वफाकी हुकूमत को पहुंचा दी है और बाज़ाब्ता तौर पर गैर मुल्की मदाखलत पर खसूसी नुमाइंदे का किरदार छोड़ दिया है। टोरंटो के मेयर के ज़िमनी इंतखाब में 37% से ज़्यादा वोट हासिल करने के बाद साबिक सिटी काउंसिलर और MP ओलिविया चू टोरंटो की अगली मेयर होंगी। कनाडा के वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो को 45 कैनेडियन और बैन अल-अक़वामी ग्रुपों की तरफ से भेजे गए एक ख़त में दस्तखत कुनंदगान ने इस बात पर तशवीश का इजहार किया कि इमिग्रेशन के कैदियों को रिहा करने के बजाय दूसरे सूबों में भेजा जा रहा है। हज के रुकन आज़म वकूफ़ अरफा की अदायगी के लिए हुज्जाज कराम मैदान अरफात में जमा। शेख डॉक्टर यूसुफ बिन मोहम्मद सईद ने खुतबा हज देते हुए कहा कि अल्लाह का हुक्म है तमाम मुसलमान मुत्तहिद होकर रहें और तफरके में ना पड़ें। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। लॉन्ड्री इज नो लॉन्गर अ हैसल। Just toss an EcoFresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. क्या आप कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप लेना चाहते हैं या कनाडा में स्टडी करना चाहते हैं? लाइटो इमिग्रेशन न सिर्फ आपको कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप दिलवाने में आपकी मदद कर सकते हैं, बल्कि आपको कनाडा में सेटल और इन्वेस्ट करने के रास्ते भी सुझा सकते हैं। Lito Immigration is a regulated Canadian immigration consultant. We deal in study, work, PNP and PR visas, get startup visas, work permit and business visas. We rise by lifting others. Lito Immigration. وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو کو لکھے گئے خط میں جانسٹن نے کہا کہ انہوں نے اپنی حتمی رپورٹ پرائیویٹ کونسل آفس میں جمع کرا دی ہے۔ جانسٹن نے کہا کہ وہ اس ماہ کے شروع میں سبکدوش ہو جائیں گے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ کینیڈا کے سابق گورنر جنرل ڈیوڈ جانسٹن نے اپنی حتمی رپورٹ وفاقی حکومت کو پہنچا دی ہے اور باضابطہ طور پر غیر ملکی مداخلت پر خصوصی نمائندے کا کردار چھوڑ دیا ہے۔ جانسٹن نے کہا کہ وہ اس ماہ کے شروع میں سبکدوش ہو جائیں گے کیونکہ ان کا کردار سیاسی تنازعات میں بہت زیادہ الجھ گیا تھا کہ وہ جاری نہیں رہ سکتے۔ پی کو وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو کو لکھے گئے خط میں جانسٹن نے کہا کہ انہوں نے اپنی حتمی رپورٹ پرائیویٹ کونسل آفس میں جمع کرا دی ہے۔ اس رپورٹ کو عوام کے لیے جاری نہیں کیا جائے گا۔ جانسٹن نے وزیر اعظم کو لکھے گئے اپنے خط میں کہا کہ یہ آزاد خصوصی نمائندے کے طور پر میرا کام مکمل کرتا ہے اور اس لیے میرا استعفیٰ آج سے مؤثر ہے۔ جانسٹن نے کہا کہ اس کی کاپیاں پارلیمنٹیرینز کی قومی سلامتی اور انٹیلیجنس کمیٹی اور قومی سلامتی اور انٹیلیجنس جائزہ ایجنسی کو بھیجی جائیں۔ جانسٹن پر الزام لگایا گیا تھا کہ وہ ٹروڈو سے اپنے ذاتی روابط کی وجہ سے ملازمت کے لیے نااہل تھے۔ جانسٹن کے مستعفی ہونے کے فیصلے کے بعد ٹروڈو نے بین الحکومتی امور کے وزیر ڈومینک لی بلانک کو حزب اختلاف کی جماعتوں کے ساتھ بات چیت کرنے کی ذمہ داری سونپی کہ وہ غیر ملکی مداخلت کی فائل پر کیسے آگے بڑھیں۔ اپوزیشن حکومت سے موسم بہار کے اجلاس کے اختتام سے قبل عوامی انکوائری کا مطالبہ کر رہی تھی۔ ہاؤس آف کامنس میں تمام جماعتوں نے انکوائری کا کوئی باضابطہ اعلان نہ ہونے کے باوجود گزشتہ ہفتے موسم گرما کے لیے اٹھنے پر اتفاق کیا، لیکن گورنمنٹ ہاؤس کے لیڈر مارک ہالینڈ نے کہا ہے کہ مذاکرات ابھی بھی آگے بڑھ رہے ہیں۔ MP ओलिविया चू ٹورنٹو کی پہلی رنگین منتخب میئر بن گئی ہیں۔ انضمام کے بعد پہلی خاتون میئر اور شہر کی تاریخ میں صرف تیسری خاتون ہیں۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ ٹورنٹو کے میئر کے ضمنی انتخاب میں 37% سے زیادہ ووٹ حاصل کرنے کے بعد سابق سٹی کونسلر اور MP ओलिविया चू ٹورنٹو کی اگلی میئر ہوں گی۔ وہ ٹورنٹو کی پہلی رنگین منتخب میئر بن گئی ہیں۔ انضمام کے بعد پہلی خاتون میئر اور شہر کی تاریخ میں صرف تیسری خاتون ہے۔ چاؤ نے اپنے خطاب میں کہا کہ چاہے آپ نے مجھے ووٹ دیا یا نہیں، ہم اس عظیم شہر کی محبت میں متحد ہیں۔ میں آپ سے عہد کرتی ہوں کہ میں اپنے آپ کو ایک ایسے شہر کی تعمیر کے لیے انتھک محنت کرنے کے لیے وقف کروں گی جو زیادہ دیکھ بھال کرنے والا، سستا اور سب کے لیے محفوظ ہو۔ چاؤ 13 سال کی عمر میں کینیڈا ہجرت کر کے پہنچی تھی اور 1985 میں پہلی بار سیاست میں داخل ہوئی۔
जब वो स्कूल ट्रस्टी के तौर पर मुंतखब हुई। इसके बाद उन्होंने NDP की रुकन पार्लियामेंट के तौर पर वफाकी सियासत में आने से पहले सिटी काउंसलर के तौर पर 13 साल गुजारे। चाओ ने पहली बार 2014 में मेयर के लिए इंतखाब लड़ा, लेकिन वो साबिक मेयर जॉन टॉरी और डग फोर्ड के पीछे तीसरे नंबर पर रहीं। तरक्की पसंद उम्मीदवार के तौर पर उनकी जीत सिटी हॉल में एक दहाई से ज्यादा कदामत पसंद हुक्मरानी का खात्मा करती है। ऑन्टेरियो के प्रीमियर डग फोर्ड ने चाओ को उनकी जीत पर मुबारकबाद देते हुए एक बयान ट्वीट किया, अगरचे हम हमेशा हर चीज पर मुत्तफिक नहीं होते, हम जिस चीज़ पर मुत्तफिक हो सकते हैं वो टोरंटो को एक ऐसी जगह बनाने के लिए हमारी मुश्तरका अज़म है जहां कारोबार, खानदान और कारकुन तरक्की कर सकें। कनाडा के वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो को 45 कैनेडियन और बैन अलावामी ग्रुपों की तरफ से भेजे गए ख़त में कनाडा की हुकूमत से मुतालबा किया गया है कि वो इंतज़ामी वजूहत की बिना पर तारिकीन वतन को क़ैद करना फौरी तौर पर बंद करें। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा के वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो को 45 कैनेडियन और बैन अलावामी ग्रुपों की तरफ से भेजे गए एक ख़त में कनाडा की हुकूमत से मुतालबा किया गया है कि वो इंतज़ामी वजूहत की बिना पर तारिकीन वतन को क़ैद करना फौरी तौर पर बंद करें। ख़त में दस्तखत कुनंदगान ने इस बात पर तशवीश का इजहार किया कि इमिग्रेशन के कैदियों को रिहा करने के बजाय दूसरे सूबों में भेजा जा रहा है, क्योंकि कुछ हिरासती माहदे ख़त्म होने वाले हैं। हर साल कनाडा बॉर्डर सर्विसेज एजेंसी हज़ारों तारिकीन वतन को हिरासत में ले लेती है। अक्सरियत को इसलिए रखा गया क्योंकि सरहदी एजेंसी का ख्याल है कि वो इमिग्रेशन के अमल के लिए पेश नहीं होंगे। अब तक 8 सूबों बशमूल ऑन्टेरियो, क्यूबेक और ब्रिटिश कोलंबिया ने वफाकी हुकूमत को मुतला किया है कि वो इन माहदों को ख़त्म कर रहे हैं जिनके तहत उन्हें इमिग्रेशन एंड रिफ्यूजी प्रोटेक्शन एक्ट के तहत कैद गैर मुल्की शहरियों के लिए अदायगी की जाती थी। सूबों को अपना माहदा मनसूख करने के लिए CBSA को 1 साल का नोटिस देना होगा। 30 जून 2023 को अल्बर्टा के साथ माहदा ख़त्म होने वाला पहला माहदा बन जाएगा। इसके बाद BC जुलाई के आखिर में और नोवा स्कोशिया अगस्त के शुरू में माहदा ख़त्म कर देगा। कानूनी क्लिनिक, इमिग्रेशन वकला, पनह गुजीन कम्युनिटी सेंटर्स और इंसानी हकूक की तंजीमों के दस्तखत शुदा ख़त के मुताबिक CBSA ने इमिग्रेशन के कुछ कैदियों को मुल्क के दीगर हिरासती मराकज़ में मुंतकिल करना शुरू कर दिया है। ख़त जो पब्लिक सेफ्टी के वजीर मार्को मेंडिचिनो और इमिग्रेशन के वजीर शॉन फ्रीज़र को भी लिखा गया है, में कहा गया लोगों को हिरासत में रखने के लिए सूबों में मुंतकिल करने के बजाय वफाकी हुकूमत को नज़रबंदी के लिए कम्युनिटी पर मबनी मुतबादल के मकामी प्रोग्रामों को बढ़ाने के लिए सरमायाकारी करनी चाहिए। ख़त में कहा गया है कि इमिग्रेशन हिरासत में बहुत से लोगों को मुल्क में कैद की सबसे ज्यादा पाबंदियों का सामना करना पड़ता है, बशमूल ज्यादा से ज्यादा सिक्योरिटी वाली सूबाई जेलें और कैद तन्हाई। हज के रुकन आज़म वकूफ़ अरफा की अदायगी के लिए 1.5 लाख पाकिस्तानियों समेत दुनिया भर से 25 लाख फर्जंदान इस्लाम मैदान अरफात में जमा हो गए, जहाँ वो मस्जिद निमरा से हज का खसूसी खुतबा सुनेंगे। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। हज के रुकन आज़म वकूफ़ अरफा की अदायगी के लिए 1.5 लाख पाकिस्तानियों समेत दुनिया भर से 25 लाख फर्जंदान इस्लाम मैदान अरफात में जमा हो गए, जहाँ वो मस्जिद निमरा से हज का खसूसी खुतबा सुनेंगे। शेख डॉक्टर यूसुफ बिन मोहम्मद सईद ने खुतबा हज देते हुए कहा कि अल्लाह का हुक्म है तमाम मुसलमान मुत्तहिद होकर रहें और तफरके में ना पड़ें। शेख डॉक्टर यूसुफ बिन मोहम्मद सईद ने खुतबा हज में कहा है कि तमाम तारीफें अल्लाह ताला के लिए हैं, अल्लाह ताला ने तफरका डालने से मना किया, इंसानों को तकवा इख्तियार करना चाहिए, कभी भी किसी मामले पर किसी दूसरे माबूद को ना पुकारा जाए, मुसीबत और परेशानी में अल्लाह से रुजू करना चाहिए। शेख डॉक्टर यूसुफ बिन मोहम्मद सईद का कहना था कि वही लोग कामयाब होने वाले हैं जो अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थाम लेते हैं। अल्लाह की इबादत ऐसे करो जैसे आप अल्लाह को देख रहे हैं। ईमान वाले लोग प्यास में अपना वक्त ज़ाया नहीं करते, ईमान वाले लोग अपनी शहवत को पुजारी नहीं बनते। इंसान को इस वक्त फजीलत मिलती है जब वो अल्लाह से डरने वाला बन जाता है। किसी अरबी को अजमी, किसी गोरे को किसी काले पर फजीलत हासिल नहीं। अल्लाह की हुदूद की हिफाजत का मतलब है कि हम सिर्फ अल्लाह की इबादत करें, इंसान नमाज को कायम करे। मीना में 21,92,000 मुरबा मीटर रकबे पर दुनिया का सबसे बड़ा खैमों का शहर आबाद है। मनासी के हज के दौरान हुज्जाज कराम ने मीना की आर्जी खैमा बस्ती में 8 ज़ुलहज का पूरा दिन क़याम किया। 5 वक्त की नमाजें अदा करके हुज्जाज कराम लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक की सदाएं बुलंद करते हुए हज के रुकन आज़म वकूफ़ अरफा के लिए 9 ज़ुलहज को नमाज फजर की अदायगी के बाद मैदान अरफात में जमा हो गए।
حجاج کرام میدان عرفات میں مسجد نمرہ سے حج کا خصوصی خطبہ سنیں گے اور ظہر عصر کی نمازیں قصر کر کے ایک ساتھ ادا کریں گے۔ حجاج دن بھر ذکر اذکار کریں گے، اپنا اور امت مسلمہ کی بخشش کے لیے خصوصی دعاؤں کا اہتمام کریں گے اور سورج غروب ہوتے ہی مزدلفہ چلے جائیں گے، جہاں مغرب اور عشاء کی نمازیں یکجا کر کے قصر پڑھیں گے۔ مزدلفہ میں حاجی رات کھلے آسمان تلے گزاریں گے، یہی وہ مقام ہے جہاں سے شیطانوں کو مارنے کے لیے کنکریاں جمع کی جائیں گی۔ 10 ذوالحج کو نماز فجر کی ادائیگی کے بعد عازمین حج واپس منیٰ چلے جائیں گے، جہاں سے رمی کے لیے جمعرات جائیں گے۔ اس سارے عمل کے بعد خدا کی راہ میں قربانی دی جائے گی، جس کے بعد حاجی احرام کھول دیں گے اور خانہ کعبہ جا کر طواف زیارت کریں گے، پھر واپسی منیٰ جا کر ایام تشریق گزاریں گے۔ سعودی حکومت کی طرف سے عازمین حج کو مقدس مقامات تک لانے اور لے جانے کے لیے 24,000 بسوں کا انتظام کیا گیا ہے۔ Precise and effective.